हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अली अब्बास और आप देख रहे हैं टेक्निकल फ्रेंड। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताना चाहता हूं कि आप अपने मोबाइल में 3D रिंगटोन कैसे रख सकते हैं। दोस्तों, आपके घर में कभी 4-5 मोबाइल होंगे तो उसमें फ़ोन आता है, तो दोस्तों आप कंफ्यूज हो जाते हैं कि किसका फ़ोन आया, ये ऐसा। तो दोस्तों, आज मैं कुछ आपको ऐसे ऐप के बारे में बताना चाहता हूँ जिससे आप अपने मोबाइल में अच्छी रिंगटोन रख सकते हैं, 3D रिंगटोन रख सकें, ताकि आपके दोस्त भी बोले कि कहाँ से रखी। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, आप अपने प्ले स्टोर पे आ जाइए और सर्च कीजिए थ्री डी साउंड रिंगटोन। देखिए दोस्तों, ये फर्स्ट वाला जो है आप इसको डाउनलोड कर लीजिए। दोस्तों, हम इसको डाउनलोड कर रखे हैं, इसीलिए इसको डाउनलोड नहीं करेंगे। तो चलिए बैक में आ जाए और इसको ऑन करें। देखिए दोस्तों, ये आ चुका है। फर्स्ट वाला आप सुन लीजिए रिंगटोन। दोस्तों देखिए, इसमें बहुत सारे रिंगटोन्स हैं और इसमें आपको जो सुनना है वो सुन सकते हैं। और आप ये जो आपको ऑप्शन दिख रहा है 3 लाइन वाले, उस पर क्लिक कीजिए और यहाँ पर क्लिक कीजिए। दोस्तों देखिए, रिंगटोन, नोटिफिकेशन, अलार्म, इस सब पे आप ये चीज़ सेट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, बैक में करते हैं और इस वीडियो में आते हैं। यहाँ से आप ये रिंगटोन को सुन सकते हैं और यहाँ से इसको अलार्म लगा सकते हैं। और दोस्तों, यहाँ से आप इसको इस वॉलपेपर को सेट कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, जैसे ये देखिए दोस्तों, ये सेट हो चुका है। देखिए दोस्तों, ये हो चुका है सेट। अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आई तो इसको लाइक कीजिए। अगर आप हमारे नए मेहमान हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। भाई, मान लिया शादी में सालिया जूते चुरा के रस्म पूरी करते हैं। मंदिर में ऐसा कौन साला है जो रस्म पूरी करता है?